क्या तुमने कभी सोचा हमें हिचकी क्यों आती है? अब हमने तो बचपन से सुना है कि कोई अगर हमें याद करता है तो हिचकी आती है, पर असली रीजन तो कुछ और है। देखो, हमारे फेफड़ों के नीचे डायफ्राम होता है। अब जब हम सांस लेते हैं तो ये डायफ्राम ऊपर नीचे होता है ताकि लंग्स अच्छे से हवा भर सके। अब होता क्या है कि जब तुम जल्दी जल्दी खाना ठूसते हो या इतना ज्यादा खा लेते हो कि पेट फूल जाए, तब पेट फूलने के कारण डायफ्राम दब जाता है और बेचारा डायफ्राम सही से ढुचुक ढुचुक नहीं कर पाता और इसी वजह से ये अजीब मूवमेंट करने लगता है। साथ ही लंग्स भी प्रॉपर्ली काम नहीं कर पाते। इसी वजह से हमारे गले में मौजूद एक मसल जो कि हमारे सांस लेने के साथ खुलता और बंद होता रहता है, उसके भी दौरे पड़ने लगते हैं और तब हमें हिचकी आती है।